सिरप कोरेक्स डीएक्स क्या है? कोरेक्स डीएक्स कितने टाइप का है? कोरेक्स डीएक्स का यूज़ क्या है? कोरेक्स डीएक्स की कितनी प्राइस है? और कोरेक्स डीएक्स कितने टाइप के हैं? कोरेक्स डीएक्स 2 टाइप के हैं, एक 100 ml और दूसरा है 50 ml। ये अल्कोहल फ्री है, कोडेन फ्री है। ड्राई कफ सूखी खांसी में काम आएगा और कोल्ड सर्दी में, सोर थ्रोट गले के खराश और दर्द में। इसके फार्मूले की बात की जाए, डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरामाइन माइलेट कफ सिरप, कोरेक्स डीएक्स। इसको फाइजर ने तैयार किया है, मैन्युफैक्चरिंग किया है। अल्कोहल फ्री है, कोडेन फ्री है। डोज़ की बात की जाए तो अडल्ट के लिए 5 ml 4 टाइम और 6 से 12 साल के लिए 2.5 ml 4 टाइम और 2 से 6 साल के लिए 1.25 ml 4 टाइम। इसकी प्राइस है 170 रुपया।